हेलो दोस्तों, वीडियो को पूरा देखिएगा। अभी ये फ़ोन चेक कर रहे हैं, इसका फ़ोन ज़्यादा मजबूत है। थोड़ी सी मार रहे हैं अदर्स स्ट्रॉन्गेस्ट फ़ोन। देखते लास्ट वाला कैसा रहता है। मजबूत वैसे ये कौन सा, ये कैसी रिच है भाई, वैसे ठीक ठाक है। लास्ट वाला भाई साहब नोकिया का सबसे प्रेस तो वैसे दोस्तों वीडियो कैसी लगी जरूर बताएं। मिलते हैं नेक्स्ट